लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे सर्दी खांसी में राहत देगा ऑरेंज पील कफ सिरप। जाने इसे घर पर बनाने का तरीका। तो आइए जानते हैं, शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले बोलना चाहूंगा कि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन की घंटी बजा दें, जिससे हमारे आने वाले सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आइए शुरू करते हैं। बचपन में मेरी दादी बताती थी कि किचन में इस्तेमाल की जाने वाली हर चीज को कई तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है। वह हर सब्जी के छिलके, बची हुई चाय पत्ती, यहाँ तक कि सब्जी के पानी का भी अच्छा इस्तेमाल बता देती थी। उन्होंने मुझे एक बार बताया था कि सर्दी या खांसी को दूर करने के लिए संतरे के छिलकों से कफ सिरप तैयार कर सकते हैं। सर्दी खांसी जैसी समस्याएं सर्दियों में आम हो जाती है और इनसे एक आम समस्या कफ का बनना है। इस स्थिति में अक्सर कफ जमा होने से गले में खराश, खांसी और सांस लेने में तकलीफ होती है। इन समस्याओं को दूर करने के लिए ऑरेंज पील यानी संतरे के छिलके का इस्तेमाल एक प्राकृतिक और असरदार उपाय हो सकता है। ऑरेंज पील में विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो शरीर से कफ को बाहर निकालते हैं और खांसी से राहत दिलाने में मदद करते हैं। तो आइए जानते हैं कि कैसे घर पर ऑरेंज पील कफ सिरप बना सकते हैं और इसके फायदे क्या हैं। ऑरेंज पील कफ सिरप बनाने की रेसिपी। इसके लिए आपको सामग्री चाहिए: संतरे के छिलके, शहद, अदरक, लौंग, पानी, हल्दी। अब को कैसे बनाना है ये मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले संतरे के छिलके का इस्तेमाल करने के लिए उन्हें अच्छे से धो लें ताकि उस पर किसी तरह की गंदगी ना हो। 1 कप पानी में संतरे के छिलके, अदरक, लौंग और हल्दी डालें। इसे मध्यम आंच पर 15 मिनट के लिए उबालें ताकि सारे तत्व अच्छी तरह से निकल जाए। पानी उबलने के बाद इसे छान लें। अब इसमें 2 चम्मच शहद मिला लें और अच्छे से मिक्स करें। शहद न केवल कफ को बाहर निकालने में मदद करता है बल्कि गले की सूजन को भी कम करता है। तैयार कफ सिरप को गरम गरम सेवन करें। इसे दिन में 2 से 3 बार लिया जा सकता है। आप 4 बार चाहिए तो 4 बार भी ले सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम और रात। खासकर खांसी और गले की परेशानी के समय। ऑरेंज पील कफ सिरप के फायदे। पहला, कफ और म्यूकस को बाहर निकालता है। ऑरेंज पील में मौजूद फ्लेवोनॉइड्स और विटामिन सी शरीर में जमा कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। एक कफ के जमाव को कम करता है और गले को साफ रखता है। इससे खांसी में राहत मिलती है। दूसरा, गले की सूजन को कम करता है। ऑरेंज पील में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गले में सूजन और जलन को कम करते हैं। एक गले की नमी बनाए रखता है और खांसी से राहत दिलाता है। तीसरा, इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। ऑरेंज पील में विटामिन सी की भरपूर मात्रा होती है जो शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाती है। यह शरीर को सर्दी, खांसी और अन्य मौसमी बीमारियों से बचाता है। प्राकृतिक कफ सिरप। बाजार में मौजूद कफ सिरप में अक्सर केमिकल्स और शुगर की मात्रा ज्यादा होती है जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती है। वहीं घर पर बनाया गया ऑरेंज पील कफ सिरप एक प्राकृतिक और सुरक्षित उपाय है जो बिना किसी साइड इफेक्ट के खांसी से राहत देता है, श्वसन तंत्र को बेहतर बनाता है। ऑरेंज पील और अदरक के मिश्रण से यह सिरप श्वसन तंत्र को साफ करता है और सांस की समस्याओं को भी कम करता है। यह श्वसन नलिकाओं में जमा कफ को निकालने में मदद करता है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। गले की खराश और दर्द में राहत। ऑरेंज पील के कफ सिरप में शहद और अदरक जैसे तत्व होते हैं जो गले की खराश और सूजन को कम करते हैं। शहद की कोमलता गले को आराम देती है और राहत भी देती है।
ऑरेंज पील कफ सिरप एक असरदार, प्राकृतिक और सुरक्षित तरीका है खांसी और कफ से राहत पाने का। संतरे के छिलके, शहद, अदरक, लौंग और हल्दी जैसे गुणकारी तत्व इस सिरप में मिलकर कफ निकालने, गले को राहत देने और इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करते हैं। तो देर किस बात की है, सर्दी का मौसम चल रहा है, बहुत सारे लोगों को कफ गले में है, खांसी है, तो बनाइए और यूज करिए और बताइए कैसा लगा आपको। धन्यवाद।